think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. ये डबल साइड की पीसीबी थी, तो इस पे ग्राउंडिंग फ्रंट साइड से था। तो इसमें क्या किया है, ग्राउंड को दोनों साइड के ग्राउंडिंग में अटैच करा दिया है। ये पूरे ग्राउंड है जो आपस में कनेक्ट नहीं थे, इस ग्राउंड को इधर से और इस साइड से ये ग्राउंडिंग को अटैच कर दिया है। एक ग्राउंड का हम दिखा देते हैं। एक ये साइड ग्राउंड है, ये घूमते हुए एक ये ग्राउंड है। अगर ये ग्राउंड आप कनेक्ट नहीं करोगे तो आपके मॉसफेट वगैरह जल सकते हैं। ठीक है, आप इसको ग्राउंड को अटैच कर दोगे तो ये पीसीबी कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ पे हमने 1K या 47K का 47R का रेजिस्टेंस लगा करके ये मोनो को स्टूडियो को मोनो किया हुआ है। ग्राउंडिंग है, दिख रहा होगा, ग्राउंड दिया हुआ है इनपुट सिग्नल। इस पे थोड़ा सा हमिंग आएगी इसलिए कि वायर हमने ये वाला यूज किया हुआ है। और ये प्लस है, ये येलो वाला ग्राउंड है, ये माइनस है। इस पे हमने 25/025 अपना जो भी यूज करते हैं, 25/025 5 एम्पीयर हमने सेम यूज किया हुआ। ये हमारा फ्यूज बॉक्स, इसकी वीडियो आपको मिल जाएगी। इसको हम DIY में यूज करते हैं, तो मैं इसको ज़रूर यूज करता हूँ। क्या पता कौन सी सर्किट ख़राब हो, कौन सी सही हो। ये 12 वोल्ट की सिंगल सप्लाई डिफरेंट है, जिसमें ज़रूरत पड़ती है उसमें हम 12 वोल्ट की सिंगल सप्लाई हम निकाल लेते हैं, यूज कर लेते हैं। जैसे क्लास डी के बोर्ड में 12 वोल्ट की सिंगल सप्लाई यूज होती है, उसके लिए है। ये सप्लाई हमने यहाँ पे दी हुई है, देखते हैं इसका साउंड टेस्ट कैसा है। इंडक्टर आप बड़ा लगा सकते हैं, मेरे पास छोटा था मैंने लगा दिया। वैसे भी हीट होगा छोटा इंडक्टर, ये इसके लिए नहीं है और इसमें स्पेस भी कम थी। और इसको मैंने बाहर कर दिया है 540 9540। थोड़ा सा हीट होगा 9540। ये भी किस लिए कि मैंने बड़ा स्पीकर लगा रखा हुआ 12 इंच का, साउंड चेक कराने के लिए। अब इसकी वायर के स्पीकर्स कट गए हैं तो इस वजह से मैंने 12 इंच जोड़ रखा है। 200 वाट का है, इस पर भी ट्रांसफार्मर छोटा है, फिर भी चेक करा देते हैं। आप इस पे इंडक्टर बड़ा कर दीजिए, हीट सिंक थोड़ा सा बड़ा लगा करके इसको आउटसाइड में माउंट कर दीजिए, ये अच्छा चलेगा। नॉर्मल वॉल्यूम पे गुड है, बना सकते हैं। बस इसकी ग्राउंडिंग मैंने पहले बताई थी, आप उसको यूज करिए। अदरवाइज़ ये डबल साइड पीसीबी है, ये शॉर्ट आपको दिखाएगा। ग्राउंडिंग आपको देनी पड़ेगी क्लियर। ओके Girls with their nails done.